क्या आप जानते हैं प्लेन का इंजन इतना पावरफुल होता है कि ये उड़ती चिड़िया को भी बड़े आराम से अंदर खींच लेता है। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि ऐसे में लोग इंजन के आगे जाली क्यों नहीं लगा देते ताकि कोई भी चिड़िया ना मरे। दरअसल प्लेन के इंजन को इस तरह डिजाइन किया जाता है कि वो ज्यादा से ज्यादा एयर इनटेक कर सके, लेकिन जाली लगाने से हवा कम अंदर जाएगी और कम थ्रस्ट बनेगा, जिससे ज्यादा फ्यूल खर्च होगा। और अगर बर्ड स्ट्राइक से जाली ही टूट गई तो इंजन ब्लास्ट भी हो सकता है। इसीलिए इंजन में ड्यूरेबल ब्लेड्स लगाए जाते हैं ताकि अगर कोई चिड़िया अंदर चली भी जाए तो भी इंजन पर कोई फर्क न पड़े।